Hello friends, once again I am here with a message from Satranj and typewriter. So let us see how it is. दोस्तों, एक दिन मैं दैनिक भास्कर का अखबार खबर पढ़ रहा था और अचानक मेरी नज़र एक कॉलम पर पड़ा जिसमें शाहरुख खान द्वारा दिया गया भाषण का एक अंश छपा था, जिसे उन्होंने सन 2016 में मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी में दिए थे। वे कहते हैं, आप उम्र के जिस मुकाम पर हैं उस समय आप में सबसे ज़्यादा जज्बा होता है। कुछ सालों बाद वह कम हो जाएगा, इसलिए जिंदगी ने जो आपको मौका दिया है जिंदगी भर वही कीजिए, क्योंकि जब आप अपने माता पिता के उम्र के होंगे तो आपको कोई अफसोस नहीं रहना चाहिए कि मैंने वह काम अपनी जिंदगी में क्यों नहीं किया। वे फिर आगे कहते हैं, मेरे पिता के पास पैसे नहीं होते थे, लेकिन मेरे हर जन्मदिन पर वे मुझे कोई ना कोई तोहफा जरूर देते थे। अक्सर वो उन्हीं की कोई पुरानी चीज होती थी। उन्होंने मुझे पहला तोहफा दिया था, वह था उनका अपना शतरंज। मुझे आज भी वह याद है। वे कहते थे कि शतरंज से आप जिंदगी के सबक सीख सकते हैं। जैसे पहला सबक, वह हमें सहयोग करना सिखलाता है। दूसरा सबक, जिंदगी में कभी कभी आगे बढ़ने के लिए पीछे भी हटना पड़ता है। तीसरा सबक, वह हमें छोटे लोगों का इज्जत करना सिखलाता है। और आखिरी सबक, जिंदगी में आगे बढ़ने के लिए कभी कभी अपना प्यारा चीज या लगाव का भी त्याग करना पड़ता है। फिर वो कहते हैं, उन्होंने मुझे एक टाइपराइटर भी दिया था जिस पर बहुत ध्यान से काम करना पड़ता है। जिस प्रकार टाइपराइटर पर बहुत ध्यान से काम करना पड़ता है, उसी तरह जिंदगी में भी बहुत सोच विचार करके काम करें। हर काम को इस तरह करें जैसे वह आपका आखिरी काम है। इसके बाद शायद आपको और कोई मौका मिले या ना मिले। थैंक यू। God bless you.